नमस्कार, आप देख रहे त्वरित आवाज। झांसी में रात भर पानी होने के कारण लोगों के घरों में भरा पानी और साथ ही साथ खोली नगर निगम की पोल। कल रात से लगातार हो रही मूसलाधार बेमौसम बारिश ने शहर वासियों के लिए काफी परेशानियां पैदा कर दी हैं। नगर निगम की लापरवाही के चलते हर बार की तरह इस बार भी भारी बारिश के कारण लोगों के घरों में पानी घुस गया। स्मार्ट सिटी का दबंग भरने वाले नगर निगम की आधी झांसी जल भराव की समस्या में डूब गई। रात से लगातार हो रही बारिश के कारण पुरानी झांसी के अधिकांश इलाके लाल तलैया में बदल गए। लोगों के घरों में नाले नालियों का गंदा पानी घुस गया। नालों की सफाइयों को लेकर हमेशा कटघरे में खड़े रहने वाला नगर निगम एक बार फिर कटघरे में आकर खड़ा हो गया। बारिश ने एक बार फिर से नालों की सफाइयों की व्यवस्था की पोल खोलकर रख दी है। गंदा पानी घरों में घुस जाने के कारण शहर वासियों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ा। झांसी से ब्यूरो चीफ MI अंसारी की रिपोर्ट।